Hello students, in this video we'll cover second law of thermodynamics. Achha, we'll also look at heat engines and how does refrigerator work. Okay. Now sabse pehle start karte hai second law of thermodynamics. Second law of thermodynamics ye kehta hai ki heat cannot be completely converted into work. Heat cannot be completely converted to work. Okay. Now when we talk of first law of thermodynamics बस आपको ये equation बताता है कि first law of thermodynamics ये कहता है delta Q is equal to U plus W. Okay. So delta U plus W. अगर जब आपका delta U zero होगा तो delta Q is equal to W. मतलब अब जो भी हीट सप्लाई करोगे दैट एंटायर हीट विल बी यूज्ड टू डू सम वर्क. ओके, नाउ सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स ये कहता है कि बट दिस टाइप ऑफ अ प्रोसेस जहां पे हीट इज कंप्लीटली कन्वर्टेड इनटू द वर्क विदाउट चेंजिंग द वर्किंग सब्सटेंस working substance. So what it means is you cannot completely convert heat into work. Work can be converted into heat, but heat cannot be completely converted into work. Now let me give you a simple example. Let's say, okay, आप height से ball फेंकते हो. Okay, मान लो यहाँ पे sand pit है. You have a sand pit. अब आप हाइट से जब बॉल फेंकते हो तो ये बाउंस नहीं होगा, ये सैंड पिट में अटक जाएगा. सो बेसिकली जो बॉल की एनर्जी थी एम जी एच, सो दिस वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल फोर्स वॉज कन्वर्टेड इनटू, जब ये बॉल रुक गया है तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी भी जीरो हो गई है, काइनेटिक एनर्जी भी नहीं है, तो ये एनर्जी गई कहां पे? तो दिस एनर्जी वुड हैव बीन कंप्लीटली कन्वर्टेड इनटू हीट. तो आप यहां पे अगर जो टेम्परेचर चेक करोगे तो टेम्परेचर बढ़ चुका होगा. So, यहां पे क्या हुआ है, वर्क इज कंप्लीटली कन्वर्टेड इनटू हीट. उल्टा प्रोसेस नहीं होता ना, ऐसा कभी नहीं होता ना कि आपने मान लो एक सैंड है, इस सैंड पिट पे आपने बॉल रखा हुआ है, बॉल यहां से सैंड से हीट अब्सॉर्ब करके अपने आप से ऊपर जा रहा है, ऐसा नहीं होगा. ऐसा होने लगा तो आप भाग जाओगे, बोलोगे भूत है. मतलब बेसिकली ये चीजें पॉसिबल ही नहीं है. So that is why heat cannot be completely converted to work without changing the working substance. Okay. Now this is the basis of heat engine. Now when I say heat engine, what does heat engine do? Heat engine basically, let's say this is our heat engine. Okay. Now heat engine heat absorb karta hai. It absorbs heat from a place called as heat source. So heat source is basically a place which has got a high temperature, TH. Okay. Now जब ये heat absorb करता है, let me write this as Q1. Okay. It does some amount of work. इस heat को use करके it does some amount of work. Let's say W. But हमें पता है heat cannot be completely converted into work. Okay. So what it does is इन दिस प्रोसेस ये थोड़ी सी हीट जो है वो बाहर फेंक देता है, वेस्ट हो जाती है, दैट इज Q2. इट इज हीट लॉस्ट टू हीट सिंक. लेट्स से यहां पे टेम्परेचर इज TC. ये टेम्परेचर जो होता है दैट इज अ लो टेम्परेचर. सो यहां पे हीट हाई टेम्परेचर से लो टेम्परेचर की तरफ जा रही है. सो Q1 इज बेसिकली द हीट अब्सॉर्ब. Okay. Now, I can say this. Let's say, अगर जो आप 100 joules heat दे रहे हो, तो उस 100 joules में से कुछ joules, मान लो 60 joules work हो रहा है, तो 100 minus 60, जो बची हुई 40 joules heat है, वो ऐसे बाहर निकल जाएगी. It will get wasted. So, हम लोग अगर जो energy conservation principle लगाते हैं, तो according to that principle, Q1 can be written as work done plus Q2. Where? इवन दो आप सिस्टम से हीट बाहर निकाल रहे हो तो आपकी Q2 नेगेटिव होगी, राइट? बट आई टेक अ मैग्नीट्यूड. सो बेसिकली इफ यू आर गिविंग 100 जूल्स ऑफ हीट टू द हीट इंजन,
some part of it will used to some part of it will be used to do work, and rest of the heat will be given out to heat sink. Okay. Now, when I say a good heat engine क्या होगा? See, heat engine का काम होता है work करना. Okay. जैसे cars के अंदर heat engine होती है, जिसके वजह से cars आगे चलती है. So, अच्छी कार आप कौन सी बोलोगे जिसका माइलेज ज्यादा है? माइलेज ज्यादा है मतलब एक लीटर पेट्रोल में वो ज्यादा से ज्यादा चले, which means using given amount of heat, it should do more amount of work. So, when I say efficiency, efficiency is calculated as efficiency of heat engine is calculated as work done divided by heat given to it, Q1. So this is work done can be written as Q1 minus Q2 upon Q1. Achha, please remember this. Q2 ka yahan pe main, I am just talking about the magnitude. Huh? Okay, so even if your Q2 yahan pe aap minus 40 joules hota hai, फिर भी आप यहां पे 40 पुट करोगे, यू विल नॉट पुट इट एज माइनस 40. सो दिस इज द एफिशिएंसी ऑफ हीट इंजन. ओके, लेट मी राइट एफिशिएंसी ऑफ हीट इंजन एज दिस. ओके, सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड व्हाट डज हीट इंजन डू. हीट इंजन अब्सॉर्ब्स हीट फ्रॉम अ हीट सोर्स, इट डज सम वर्क, एंड जो बची हुई हीट है वो हीट सिंक को दे देता है. Efficiency of heat engine is calculated as work done by heat engine divided by the heat absorbed by heat engine, W upon Q1. W can be written as Q1 minus Q2, so Q1 minus Q2 upon Q1. This becomes the efficiency of heat engine. Now, we know that complete conversion possible nahi hai, so 100% efficient heat engine is not possible. So, agar jo 100% efficient heat engine is not possible, so ye 100% kab hoga? Ye 100% tab hoga jab sari ki sari heat work mein convert ho rahi hai. So, Q2 equal to 0 is not possible. I hope this is clear to you. Okay, so hamesha kuch to amount of heat would be there which will be lost to the heat sink. Okay, so now the question is hame 100% efficient heat engine mil nahi sakta, so hum log kya koshish karenge ki jitna zyada efficient heat engine mile hum log utna efficient heat engine banane ki koshish karenge. Okay, so we'll try to make the most efficient heat engine. We know that 100% efficiency possible nahi hai. So, सबसे ज्यादा जो efficient heat engine possible है वो बनाने की कोशिश करेंगे. That engine is called as Carnot engine. This is the most efficient heat engine. Most efficient heat engine. Okay. Now, before we go on to Carnot engine, we know two things. हम लोगों ने पढ़ा हुआ है. हम लोगों ने एक चीज तो ये पढ़ी हुई है कि ड्यूरिंग एक्सपांशन वर्क डन इज मैक्सिमम वेन. हम लोगों ने कल पीवी रेस टू एक्स इज कॉन्स्टेंट, बहुत सारे ऐसे पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस देखे थे, एंड हम लोगों ने ये पढ़ा था कि जहां पे एक्स इज इक्वल टू वन होता है, ये कर्व सबसे ऊपर होती है, फिर एक्स की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ती जाती है आपकी कर्व नीचे आती जाती है ड्यूरिंग एक्सपांशन. सो दिस इज एक्स इक्वल टू वन, विच मीन्स आइसोथर्मल प्रोसेस. तो अगर जो ये कर्व सबसे ऊपर होगी तो वर्क डन वुड बी मैक्सिमम. सो आई कैन से वर्क डन इज मैक्सिमम ड्यूरिंग आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपांशन एक्सपांशन. अच्छा, मोरेवर आइसोथर्मल है. आइसोथर्मल है तो विच मीन्स आपका डेल्टा यू वुड बी जीरो.
Now if delta u is 0, I can write q is equal to, is process ke liye q is equal to w. Now expansion ho raha hai na, to aapka expansion ho raha hai, to work done is positive. So q bhi positive hoga. So which means I can say during isothermal expansion, aap jo bhi heat supply karte ho, sari ki sari heat work mein convert ho jati hai. And during this process, work done is maximum. Okay. Similarly, during contraction, हमें ये पता है कि x equal to 1 वाली curve जो होगी वो सबसे नीचे होगी. And basically, x की value जैसे जैसे बढ़ती जाएगी, curve जो है ये ऊपर ऊपर जाती जाएंगी. So for x equal to 1, the curve will be lowest. अब इमेजिन करो कि मैं ऐसे इसको जॉइन करता हूं, मतलब अगर जो मैं इन दोनों को, सो बिफोर आई गो ऑन टू दैट, प्लीज रिमेंबर दिस, x इक्वल टू 1 कर्व ये सबसे नीचे होगी, राइट, फिर x इक्वल टू गामा वाली कर्व ऊपर ऊपर होगी. सो उस केस में ये वाला जो एरिया होगा दैट विल बी मिनिमम, दिस एरिया वुड बी मिनिमम. सो आई कैन से वर्क डन is minimum this work and it will also be negative. Okay, now यहां पे work will be negative क्योंकि contraction हो रहा है. अब मान लो ये isothermal है, क्योंकि यहां पे x is equal to 1, तो this is also isothermal process, correct. Now अगर जो ये isothermal process है तो वापस I can know write delta u is 0. So q would be equal to w. अब अगर जो आपका work done negative है तो heat भी negative है, इसका मतलब system से heat बाहर निकल रही है. And हमें यह पता है कि area minimum है तो आपका work done minimum है, work done minimum है तो heat जो बाहर निकलेगी that will also be minimum. So heat going out of the system would be minimum during this process, and during this process, during isothermal expansion, work done will be maximum. ये दो चीजें आपको याद रखनी है, ड्यूरिंग आइसोथर्मल एक्सपांशन वर्क डन इज मैक्सिमम, ड्यूरिंग आइसोथर्मल कॉन्ट्रैक्शन हीट रिजेक्टेड इज मिनिमम, जो हीट सिस्टम से बाहर निकल रही है दैट इज मिनिमम. अब हम लोग कार्नोट इंजन देखते हैं, कार्नोट इंजन कैसे वर्क करता है. सी कार्नोट इंजन जो होता है ये हमेशा साइक्लिक प्रोसेस होता है, ओके, इट इज ऑलवेज अ साइक्लिक प्रोसेस. सो हीट इंजन का कोई भी जो प्रोसेस होता है वो साइक्लिक इसलिए होता है क्योंकि जो भी आपका वर्किंग सब्सटेंस होता है आपको उसको वापस ओरिजिनल स्टेट पे लाना पड़ेगा, ओके. क्योंकि ये देखो हम लोग हमेशा ये बात करते हैं, विदाउट चेंजिंग द वर्किंग सब्सटेंस, विदाउट चेंजिंग द वर्किंग सब्सटेंस, मतलब आपको उसको हमेशा, आपको उसको अपने ओरिजिनल स्टेट पे लाना जरूरी है. सो कोई भी नॉर्मल हीट इंजन हो तो इसका एक तो वर्क पॉजिटिव होना चाहिए, दिस इज वन कंडीशन, एंड सेकेंड इट शुड बी साइक्लिक क्योंकि वर्किंग सब्सटेंस should come back to its initial state. Now cyclic process में work done is positive when the process is clockwise. हम लोगों ने यह देखा था पहले. So आपका यह जो process होगा यह मान लो इस तरह से कुछ होगा, it has to be a clockwise process. So मान लो if this is your initial state, this will also be your final state, and during this process work done would be equal to the area of this curve, area enclosed by this curve, okay. So process hamesha clockwise hoga and process hamesha cyclic hoga kyunki working substance ko aapko initial state pe leke aana hoga. Ab hum log dekhte hain Carnot engine. Okay, now when we talk of Carnot engine, this is engine. यहां पे आपका है हीट सोर्स एंड यहां पे है हीट सिंक. अच्छा, हीट सोर्स जो है लेट से इसका टेम्परेचर है TH एंड इसका टेम्परेचर है TC, ओके. यहां से जो हीट इंजन की तरफ जा रही है लेट से इट इज Q1 एंड इंजन जो हीट रिजेक्ट कर रहा है लेट से दैट इज Q2. And during this process, it does some work. Okay. I know that work done is simply equal to heat given minus heat given out. Q.
ओके। नाउ हमें ये पता है कि जब आप इंजन को हीट दे रहे हो, ओके, नाउ ड्यूरिंग दिस प्रोसेस, ये प्रोसेस ऐसा कुछ होगा, योर क्यू इज पॉजिटिव, यू आर गिविंग हीट टू द इंजन। अच्छा, अब हमें ये पता है कि व्हेन क्यू इज पॉजिटिव, वर्क डन विल बी मैक्सिमम ड्यूरिंग आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपांशन। सो आप जब हीट सप्लाई कर रहे हो तो उस टाइम पे वर्क डन विल बी मैक्सिमम, अगर जो ये हीट हम लोग इस प्रोसेस के थ्रू सप्लाई करते हैं, आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपांशन। तो आपको अगर जो एफिशिएंसी मैक्सिमम चाहिए, एफिशिएंसी मैक्सिमम मतलब मैक्सिमम वर्क होना चाहिए, तो उस केस में आप जब हीट सप्लाई करोगे, जब इंजन को आप हीट सप्लाई करोगे, तो इट शुड बी थ्रू अ रिवर्सिबल प्रोसेस। नाउ प्रोसेस रिवर्सिबल कब होता है? व्हेन बोथ, कोई भी प्रोसेस रिवर्सिबल तब होता है जब देर इज इक्विलिब्रियम। ओके, व्हेन आई से अ प्रोसेस ए इज कन्वर्टेड इनटू बी, तो जब ये रिवर्सिबल तब होगा जब ए एंड बी, ये सिस्टम जो है इक्विलिब्रियम पे होगा। तो यहां पे आप जब हीट सोर्स से इंजन को हीट दे रहे हो, ये प्रोसेस रिवर्सिबल तब होगा जब ये दोनों इक्विलिब्रियम में होंगे, एंड इक्विलिब्रियम में तब होंगे जब यहां पे जो टेम्परेचर है वही टेम्परेचर यहां पे होगा। सो जब आप इंजन को हीट देते हो तो इंजन का जो टेम्परेचर है वो होना चाहिए TH। सो यू विल सप्लाई हीट टू द इंजन व्हेन द टेम्परेचर ऑफ द इंजन इज TH, एंड दिस प्रोसेस हैज टू बी आइसोथर्मल, क्योंकि इसी व्हेन इट इज आइसोथर्मल वी नो दैट वर्क डन इज मैक्सिमम। सो लेट्स से यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम दिस पॉइंट, दिस इज ए, दिस इज वॉल्यूम, दिस इज प्रेशर। सो पहले जब आप हीट सप्लाई करते हो तो ये आइसोथर्मल प्रोसेस होता है, ये ऐसे आइसोथर्मल प्रोसेस होगा। एंड आइसोथर्मल प्रोसेस है तो इस पूरे प्रोसेस के दौरान आप जब ए से बी पे पहुंच रहे हो, टेम्परेचर वुड बी TH। ओके, नाउ वंस यू नो दिस, दिस इज आइसोथर्मल, ड्यूरिंग दिस प्रोसेस वर्क डन विल बी मैक्सिमम, बहुत ज्यादा वर्क होगा। ओके, अब आप चाहते हो कि इवेंचुअली यहां से जब यहां पे हीट जा रही है तो दिस हीट लॉस शुड बी मिनिमम। नाउ हीट लॉस इज मिनिमम व्हेन वी नो क्यू मिनिमम कब होती है, हीट लॉस मिनिमम कब होती है, व्हेन दिस प्रोसेस कॉन्ट्रैक्शन इज ऑल्सो आइसोथर्मल। ओके, तो ओके, सो हीट लॉस्ट विल बी मिनिमम, आई से क्यू टू इज मिनिमम व्हेन दिस प्रोसेस इज रिवर्सिबल एंड आइसोथर्मल। रिवर्सिबल एंड आइसोथर्मल, ओके। सो हीट लॉस्ट इज मिनिमम व्हेन दिस प्रोसेस इज रिवर्सिबल एंड आइसोथर्मल। रिवर्सिबल मतलब अगेन इंजन एंड ये हीट सिंक, दे शुड बी इन इक्विलिब्रियम। नाउ फॉर देम टू बी इन इक्विलिब्रियम, अगर जो यहां पे टेम्परेचर TC है तो यहां पे भी टेम्परेचर TC ही होना चाहिए, बट इंजन का तो अभी टेम्परेचर TH था ना। तो TH से जब आप TC पे लेके जा रहे हो तो आप चाहोगे कि कोई भी हीट लॉस ना हो, देयर शुड नॉट बी एनी हीट लॉस ओवर हियर, क्योंकि हीट लॉस हो गई तो आपकी एनर्जी वेस्ट हो जाएगी। सो जब आप टेम्परेचर TH से TC पे लेके जा रहे हो तो योर हीट लॉस्ट शुड बी जीरो, मतलब प्रोसेस जो है वो एडियाबेटिक होना चाहिए। सो आप जब बी से सी की आप जाओगे बी से सी की तरफ, सो यहां पे बी पे जो टेम्परेचर था दैट वॉज TH, सी पे जो टेम्परेचर है दैट इज TC। सो वेन यू आर चेंजिंग द टेम्परेचर फ्रॉम TH टू TC, देर शुड नॉट बी एनी हीट लॉस, तो ये प्रोसेस होना चाहिए एडियाबेटिक। इट हैज टू बी एडियाबेटिक प्रोसेस, ठीक है ना। एक बार आप TC टेम्परेचर पे पहुंच गए, अब ये भी TC है और ये भी TC है, सिर्फ दोनों टेम्परेचर सेम है, तो अब जो हीट लॉस्ट होगी दैट प्रोसेस विल बी, एक तो रिवर्सिबल प्रोसेस क्योंकि दोनों इक्विलिब्रियम में है, एंड दिस प्रोसेस विल ऑल्सो बी
आइसोथर्मल, क्योंकि हम लोग चाहते हैं कि ये प्रोसेस आइसोथर्मल ही हो, क्योंकि हमें पता है कि आइसोथर्मल प्रोसेस के दौरान आपकी हीट लॉस इज मिनिमम। सो ये जो होगा दिस वुड बी, अब ये ऐसे आ जाएगा, इट्स दिस इज डी, सो दिस इज अगेन आइसोथर्मल कॉन्ट्रैक्शन। यहां पे जो टेम्परेचर था ड्यूरिंग दिस प्रोसेस दैट वॉज टी सी, दिस वॉज आइसोथर्मल एक्सपांशन। नाउ यू कैन सी दैट ड्यूरिंग आइसोथर्मल कॉन्ट्रैक्शन ये नीचे वाला एरिया मिनिमम होता है, ये एरिया मिनिमम होगा तो ये एरिया मैक्सिमम होगा, और हमें पता है कि टोटल वर्क डन इज नथिंग बट दिस एंटायर एरिया। अब फाइनली आप डी पे आ गए, अब वापस आपको इनिशियल स्टेट पे जाना है। इनिशियल स्टेट पे जाने के लिए वापस हम लोग एडियाबेटिक प्रोसेस कैरी आउट करेंगे। दिस इज अगेन एडियाबेटिक। ओके नाउ दिस इज आइसोथर्मल एक्सपांशन, यहां पे भी वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, दिस इज एडियाबेटिक एक्सपांशन, दिस इज आइसोथर्मल कॉन्ट्रैक्शन, यहां पे भी वॉल्यूम कम हो रहा है, दिस इज एडियाबेटिक कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, इन दिस केस वर्क डन वुड बी इक्वल टू, विल बी इक्वल टू एरिया ऑफ क्लोज्ड फिगर ए बी सी डी, एरिया ऑफ क्लोज्ड फिगर ए बी सी डी, दिस वुड बी बेसिकली योर वर्क डन। ठीक है, अच्छा हीट गिवन टू द इंजन, किस प्रोसेस के दौरान हम लोग हीट सप्लाई कर रहे हैं, हमें पता है कि व्हेन देयर इज आइसोथर्मल एक्सपांशन, हम लोगों ने देखा था ड्यूरिंग आइसोथर्मल एक्सपांशन क्यू इज पॉजिटिव, सो आई कैन से ड्यूरिंग आइसोथर्मल एक्सपांशन इस प्रोसेस के दौरान हीट इज सप्लाइड टू द इंजन। दैट इज क्यू, ये क्यू वन। ओके एंड ड्यूरिंग आइसोथर्मल कॉन्ट्रैक्शन हीट इज रिमूव फ्रॉम द इंजन, और इंजन रिमूव्स हीट, दैट इज क्यू टू। ठीक है, नाउ इन दिस केस आई कैन डिफाइन एफिशिएंसी एज, अ फॉर्मूला होता है वर्क डन ड्यूरिंग कंप्लीट साइकिल, डिवाइडेड बाय हीट सप्लाइड, नेट हीट सप्लाइड नहीं, हीट सप्लाइड बस। सप्लाइड, सो वर्क डन इज एरिया ऑफ द क्लोज्ड फिगर, एरिया ऑफ ए बी सी डी डिवाइडेड बाय, अच्छा हीट सप्लाइड, यहां पे हीट सप्लाइड इज जस्ट ड्यूरिंग ए बी, क्योंकि ए बी के दौरान ही आप हीट सप्लाई कर रहे हो, सो हीट सप्लाइड ड्यूरिंग द प्रोसेस ए बी, सो एरिया ऑफ ए बी सी डी इज बेसिकली वर्क डन ड्यूरिंग ए बी प्लस वर्क डन ड्यूरिंग बी सी प्लस वर्क डन ड्यूरिंग सी डी प्लस वर्क डन ड्यूरिंग डी ए, दिस इज इक्वल टू क्यू ए बी। ठीक है, नाउ आई कैन ऑल्सो से ये साइक्लिक प्रोसेस है ना, साइक्लिक प्रोसेस में आप जब वापस यहीं पे आ रहे हो तो चेंज इन इंटरनल एनर्जी वुड बी जीरो, क्योंकि आपकी इनिशियल स्टेट एंड फाइनल स्टेट सेम है। सो व्हाट आई कैन राइट नाउ इज द चेंज इन इंटरनल एनर्जी इज जीरो, सो क्यू इज इक्वल टू डब्ल्यू। नाउ क्यू ड्यूरिंग ए बी प्लस क्यू ड्यूरिंग बी सी प्लस क्यू ड्यूरिंग सी डी
thus q during d a, this should be equal to work during a b, thus work during b c, thus work during c d, thus work during d a. Left hand side is total heat supplied, right hand side is total work done. अब हमारे इसमें हमें ये पता है ये दो प्रोसेसेस बी सी एंड डी ए एडियाबेटिक है. एडियाबेटिक है तो वैसे ही यहां पे हीट वुड बी जीरो. सो ये एंड ये दिस विल बी जीरो एंड जीरो. सो आई राइट क्यू ए बी प्लस क्यू सी डी, दिस इज इक्वल टू टोटल वर्क डन. इसको थोड़ा और हम लोग एक्सपांड करता है. सी डी इज एन आइसोथर्मल प्रोसेस, तो यहां पे टेम्परेचर टी सी है तो यहां पे भी टेम्परेचर टी सी होगा. ए बी इज एन आइसोथर्मल प्रोसेस, तो यहां पे टेम्परेचर टी एच है तो यहां पे भी टेम्परेचर टी एच होगा. ओके, नाउ एक एक चीज फाइंड करता है. वर्क डन ड्यूरिंग ए बी, ये बेसिकली आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपांशन है. आइसोथर्मल रिवर्सिबल एक्सपांशन के लिए वर्क डन होता है एन आर, यहां पे टेम्परेचर है टी एच इंटू लॉन ऑफ वी बी बाय वी ए. अच्छा, वर्क डन दिस इज ऑल्सो बेसिकली इक्वल टू हीट सप्लाइड, दैट इज क्यू वन. ओके, वर्क डन ड्यूरिंग सी डी विल बी इक्वल टू एन आर, ये भी आपका आइसोथर्मल रिवर्सिबल कॉन्ट्रैक्शन है. यहां पे जो टेम्परेचर है दैट इज टी सी लॉन ऑफ वी वॉल्यूम एट डी डिवाइडेड बाय वॉल्यूम एट सी. आप वी फाइनल अपॉन वी इनिशियल करते हो, दिस इज बेसिकली योर क्यू टू, राइट. नाउ हमें ये पता है कि बी एंड सी जो है ये बी एंड सी ये एडियाबेटिक प्रोसेस है. सो इफ इट इज एन एडियाबेटिक प्रोसेस आई कैन यूज दिस पी वी रेज टू गामा इज कॉन्स्टेंट फॉर BC and AD, PV raised to gamma is constant. आप P को NRT by V लिख सकते हो, तो therefore you can get this as T into V raised to gamma minus 1 is constant, right? So for this, for BC I can write, for BC I can write temperature at B, that is TH into volume at B, B raised to gamma minus 1, it is equal to temperature at C, that is TC, volume at C, this is gamma minus 1. So I can write TH by TC, this is equal to VB, sorry, TH by TC is VC by VB raised to gamma minus 1. Okay, similarly for AD, I can write TH into volume at A raised to gamma minus 1 is equal to TC into volume at D raised to gamma minus 1. So TH by TC will be equal to VD by VA raised to gamma minus 1. Now, दोनों का left hand side equal है तो right hand side equal है. So I can now write this. VC upon VB is equal to VD upon VA. So therefore, VD, so I can write VB upon VA is equal to VC upon VD. ठीक है. Now, using this, if I come over here, if I take the ratio, so if I take the ratio, ये क्या मिल जाएगा मुझे Q1 by Q2. अच्छा, this can be written as NRTH into ln of VB by VA divided by NRTC into ln of वी डी बाय वी सी. ओके, एन आर और एन आर कट हो जाएगा. नाउ क्यू वन बाय क्यू टू इज इक्वल टू टी एच बाय टी सी इंटू लॉन ऑफ वी बी बाय वी ए
डिवाइडेड बाय, आई कैन राइट दिस एज माइनस ऑफ लॉन ऑफ वी सी बाय वी डी, राइट। मैं वी डी बाय वी सी है तो अगर जो मैं यहां पे रेसिप्रोकल देता हूं तो मुझे बस माइनस एक बाहर निकालना होता। ना वी बी बाय वी ए इज इक्वल टू वी सी बाय वी डी, सो वी बी बाय वी ए इज इक्वल टू वी सी बाय वी डी, तो ये कट हो जाएगा। सो आई कैन राइट क्यू वन अपॉन माइनस क्यू टू, या माइनस साइन को मैं ये साइड पे देता हूँ, दिस इज टी एच बाय टी सी। ना आपको पता है कि क्यू टू जो होता है, क्यू टू वॉट इज क्यू टू, इफ यू सी ओवर हियर क्यू टू इज बेसिकली हीट रिजेक्टेड ड्यूरिंग दिस प्रोसेस। सो आपका वैसे ही क्यू टू जो है वो नेगेटिव है ना, सो इफ इट इज नेगेटिव तो माइनस ऑफ क्यू टू वुड बी अ पॉजिटिव नंबर। सो आई कैन सिंपली राइट दिस एज, दिस इज बेसिकली मॉड ऑफ क्यू वन। क्यू वन तो एनी वेज पॉजिटिव है तो आप मॉड देते हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। माइनस क्यू टू इज बेसिकली मॉड ऑफ क्यू टू। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। सो हीट अब्सॉर्ब इज इक्वल टू अपॉन हीट गिवन आउट इज इक्वल टू टेम्परेचर ऑफ द सोर्स डिवाइडेड बाय टेम्परेचर ऑफ द सिंक। ओके, अब इसको हम लोग अब फाइनली एफिशिएंसी में इसको कन्वर्ट कर देंगे। सो हम लोगों ने एफिशिएंसी का ये फॉर्मूला देखा था, इसको हैव रिटन इट ओवर हियर। सो दिस इज वन माइनस क्यू टू बाय क्यू वन, सो दिस वुड बिकम इक्वल टू वन माइनस क्यू सी ओवर हियर, क्यू टू बाय क्यू वन विल बी इक्वल टू टी सी बाय टी एच, टी सी बाय टी एच। दिस इज द मैक्सिमम एफिशियंसी दैट इज पॉसिबल, मैक्सिमम एफिशियंट इंजन। ठीक है, नाउ फाइन, विल स्टॉप ओवर हियर। इन द नेक्स्ट लेक्चर विल टॉक अबाउट रेफ्रिजरेटर। ठीक है, थैंक यू।